ये देखो जी, पहुंच गए हैं सांप पकड़ने के लिए और खरेटी गांव और देखने के लिए भीड़ भी काफी आ चुकी है और सांप भी काफी ज्यादा होता है। जैसे भीड़ ज्यादा दिख रही है उतनी भीड़ सांपों की भी है। एक ही जगह पर बहुत ज्यादा सांप है। अभी दिखाते हैं आपको। आज तो चुनौती बनाएगी। चलो देखते हैं भाई। हाँ, चुनौती होगी आज तो सांप पकड़ने की। और सांप बहुत ज्यादा है। पहले मैं उसने ठहराऊं। एक सांप तो ये रहा सामने और एक सांप सामने पीपल का पेड़। पता था कूदेगा, पता था भाई। नजदीक जाते ही हो गया। यो एक है कि दो है? दो हैं भाई, दो हैं। ये दो बैठे हैं सामने। दो के बीच में बैठे हैं दीपू एक। हाँ हाँ, वो कोई तो कुएं में है वो भाई। रोड़ा बेरा क्यों है? पानी थोड़ा कम करवाना पड़ेगा क्यों दीपू? जिनका पानी कम हो सकता है। और वो बच गया। हाँ, दो थे ना ये। अरे सीटी लगो नहीं। इतने पानी कितना है इसके अंदर? प्रतीक है, पानी कितना है इसमें? जो निकलवानी का उधर निकलवा ले आगे। एक वो है देखो बैठा। ये सारे पानी जाओगे बहुत देर वापिस नहीं आओगे। करीब करीब 4 फुट पानी है। क्या उसमें भी है? बगन के देख लियो रे पाओ। ये बैठे 6-7 ये बैठे दीपू। हैं? देख साइड में छापे है। ओए होए होए होए। वो देखो पानी अंदर करवाने लग रही। वो रहा पानी अंदर है। हाँ, वो घना मोटा होगा ना बेटा वो। देख वो रहा उस बच्ची के ऊपर भी है। हाँ, इसमें तो और भी ज्यादा, और ज्यादा है इसमें। उसमें अगले में भी है। यहाँ सांप ही सांप है। ले भाई। और पानी इस गांव में तो आदमी कम लगा, सांप ज्यादा लगे हैं। हैं? नहीं बसते न बनेगा लाठी। जब तक यहाँ स्पोर्ट मिले इसके ऊपर बैठे हैं। स्पोर्ट नहीं मिलेगी नीचे चले जाओगे। देखो लकड़ी को कैसा लपेटा लगाए हुए हैं। आगे वाले में और देख। हाँ, वो पाइप पे है भाई। 2-3 है तो बच्चे बैठे हैं भाई में। इसमें भी बढ़िया बैठा पाएगा पाएगा। हाँ, इसमें वो गए अंदर है नाई में बढ़िया सामने। हाँ, वो बैठा वो नाड़। हाँ, नाई में 3 बच्चे बैठे हैं। हाँ, इसमें तो ये इसके नीचे दिखे हैं। हाँ, इसमें तो पानी होगा 3 फुट के करीब। पानी कम से कम 5 फुट के करीब होगा ना। दीपू लग रहा है तली दिखा है। तली दिखा है लेकिन साफ पानी है ना। हाँ, उसमें अगले का भी दिखा है। दीपू का इलाज बता की है। पानी कौन कर दे पड़ा रहा पानी का नु कानू ओरे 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 उड़ा है। ओरे नीचे हाँ, इतना पानी कौन है? इतना पानी दिखा धरती देख। तो ये पानी खत्म कैसे होगा दीपू? खत्म पानी तो खत्म होने में टाइम लग जाएगा। पानी फिर कैसे करें? और पानी खत्म हुए पीछे ना पकड़े जाए।